स्वागतम दोस्तों आपके अपने YouTube चैनल फार्मा संज्ञान में। आज हम बात करने वाले हैं उन सभी कफ सिरप के बारे में जो आपको मार्केट में कई नामों से मिल जाते हैं और आप उन कफ सिरप को कैसे पहचान सकते हैं कि कौन सा कफ सिरप कौन सी खांसी में प्रयोग किया जाता है। यह जानकारी एक आम आदमी को भी रखना चाहिए कि जब वो मार्केट से सिरप खरीदता है तो उसमें कौन कौन से साल्ट होते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि आप किसी मेडिकल स्टोर पे जाते हो या फिर कहीं से आप कफ सिरप खरीदते हो, तो जब आपको जिस कफ सिरप की ज़रूरत है आपको वो कफ सिरप ना दे के कोई दूसरा कफ सिरप दे देता है, जिससे आपकी खांसी में कोई फ़ायदा नहीं होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो कफ होता है मतलब खांसी होती है वो दो तरह की होती है, एक ड्राई कफ एक वेट कफ। ड्राई कफ वह खांसी है जिसमें सूखी खांसी या सूखी खांसी बिना बलगम वाली खांसी, इसमें केवल आपको खांसी आती है और इसमें ना तो आपको बलगम आती है और ना ही आपको सर्दी होती है, केवल सूखी खांसी आती है। दूसरी जो खांसी है वो है वेट कफ, जिसमें खांसी के साथ में बलगम भी आता है। ये दो खांसियाँ दो तरह की होती हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर आपको ड्राई कफ है तब आपको कौन सा सिरप लेना चाहिए। तो ड्राई कफ में जो सूखी खांसी होने पर जो सिरप दिया जाता है उसमें साल्ट के रूप में डेक्स्ट्रोमेथार्फेन होता है। डेक्स्ट्रोमेथार्फेन यह आपकी जो खांसी आ रही है उसको कंट्रोल करने में प्रयोग किया जाता है। अब दूसरी जो कंडीशन है, अगर व्यक्ति को खांसी है और उसकी नाक भी बह रही है, मतलब उसको खांसी भी आ रही है और उसके नाक से पानी भी बह रहा है या उसको खांसी के साथ साथ सर्दी भी है, तब उसको दो कॉम्बिनेशन का जो खांसी का सिरप है वो दिया जाता है, जिसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फेन और दूसरा क्लोरोफेनेरामाइन मेलेट होता है। डेक्स्ट्रोमेथार्फेन आपकी खांसी को कंट्रोल करता है और जो क्लोरोफेनेरामाइन मेलेट होता है ये एंटी एलर्जिक होता है। यह आपकी जो नोज़ से पानी बह रहा है उसको कंट्रोल करने में हेल्प करता है। अब हम बात करते हैं तीसरी कंडीशन। कुछ पेशेंटों में देखा गया है कि उन्हें सूखी खांसी है और उनकी नाक से पानी बह रहा है और उनकी नाक है एकदम बंद है, मतलब कॉन्जेशन हो गया है, उनकी नाक ऐसा लगता है जैसे बिल्कुल बंद है और उनको सांस लेने में भी नाक से प्रॉब्लम होती है। तो इसमें जो सिरप दिया जाता है वो है डेक्स्ट्रोमेथार्फेन प्लस क्लोरोफेनेरामाइन मेलेट और फेनाइलनेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड के कॉम्बिनेशन में जो सिरप दिया जाता है वो इस तरह की कंडीशन को ट्रीट करता है। इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फेन आपके खांसी को कंट्रोल करेगा और क्लोरोफेनेरामाइन मेलेट है जो आपकी नाक बह रही है वह उसको कंट्रोल करेगा। और तीसरा जो साल्ट है फेनिलनेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, यह आपकी नाक में जो कॉन्जेशन है उसको कंट्रोल करता है। अब हम बात करते हैं कि कुछ कफ आपको गीली खांसी है, मतलब आपको खांसी के साथ में बलगम भी आता है, तब जो आपको ड्रग लेना है उसमें कौन कौन से साल्ट होना चाहिए। तो उसमें सोडियम या पोटेशियम सिट्रेट, ग्वाफेंसन और अमोनियम क्लोराइड होना चाहिए। और दूसरे जो इसमें मॉलिक्यूल होते हैं वो हैं आपके का जो बलगम है वो जकड़ा हुआ है या फिर जम गया है, उसको सेपरेट करने के लिए ब्रोमोहेक्सिन या फिर अम्ब्रोक्सेल या फिर एसिटाइलसाइटिन होता है, जो आपके सीने में बलगम जकड़ गया है उसको ये सप्रेस करता है
और धीरे धीरे यह बलगम को निकालने में सहायक होता है। अगले जो मेडिसिन के साल्ट हैं वो भी आपको बेड कफ वाली सिरप में देखने को मिल जाएंगे, जो एक ब्रोंकोडायलेटर्स का कार्य करते हैं। मतलब आपकी जो सांस लेने की नली हैं उनको ये फैलाते हैं, जिससे कि जो आपके अंदर आपके फेफड़ों में जो कफ जमा हुआ है वो आसानी से बाहर निकल जाता है, जिसमें साल्बुटामोल या फिर लीवोसाल्बुटामोल या फिर टर्बुटालिन होता है। ये ब्रोंकोडायलेटर्स का काम करते हैं। अब हम बात करते हैं कि इसके जो ब्रोंकोडायलेटर्स के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। ब्रोंकोडायलेटर्स, जब कोई व्यक्ति ब्रोंकोडायलेटर्स जिसमें लीवोसाल्बुटामोल या फिर साल्बुटामोल होता है ऐसे सिरप का यूज करता है तो उस व्यक्ति को कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं, जैसे पाल्पिटेशन मतलब जब वह यह सिरप लेता है तो उसके बाद व्यक्ति की जो हार्ट बीट होती है वो कुछ बढ़ जाती है, या फिर उसको नर्वसनेस सी महसूस होती है, या फिर इस सिरप को लेने के बाद व्यक्ति को रेस्टलेसनेस महसूस होती है। अगर ये प्रॉब्लम व्यक्ति को लगे तो उस पेशेंट को इस सिरप की जो डोज़ है वो कम कर देना चाहिए और व्यक्ति को आराम करना चाहिए। जो सिरप लेने के बाद ये साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो अपने आप ही ख़त्म हो जाएंगे। अगर इस सिरप को लेने के बाद इससे भी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। अब हम बात करते हैं कि जो सिरप होते हैं वो आपको मार्केट में कई नामों से मिल जाएंगे। उनमें से जो कुछ नाम हैं जैसे अस्थाकाइंड DX। अस्थाकाइंड DX में डेक्स्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरोफेनोमाइन मैलेट तथा फिनाइलनेफ्रिन होता है, जो आप सूखी खांसी में जिसमें आपकी नाक से पानी बह रहा है या आपकी नाक बंद है, आप उसमें इसको प्रयोग कर सकते हैं। या फिर मार्केट में और भी कई ब्रांड के सिरप होते हैं जिनमें आप इन साल्ट को देखकर उस सिरप को परचेज कर सकते हैं। अब दूसरा जो सिरप है जिसमें आपको बेड कप में जो प्रयोग किया जाता है उसमें आपको जो साल्ट देखना है वो है लीवोसाल्बुटामोल सल्फेट या फिर अम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड भी होना चाहिए, उसमें गुआफेंसन भी होना चाहिए उस सिरप में। जैसे कि अस्थाकाइंड सिरप में लीवोसाल्बुटामोल सल्फेट होता है, अम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड भी होता है और गुआफेंसन भी होता है, जो आपकी गीली खांसी में प्रयोग किया जाता है। यह आपके अंदर जो बलगम जमा हुआ है उसको सप्रेस करता है और जो ब्रोंकोडायलेटर हैं उनका साइज को इनलार्ज करता है, जिससे कफ सप्रेस यानी पिघल कर आसानी से बाहर निकल जाता है और आपकी खांसी भी कंट्रोल हो जाती है।